डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा गुलशन दुरानी व महमूद अख्तर। ये गुलशन बेटा आप रेडी हैं तो आ जाइए, शाबाश। आपका भी होमवर्क का टेस्ट है, ठीक है। हाँ, मुझे बताएं कि कीबोर्ड किसने इन्वेंट किया है? और तब शाबाश बेटा, आ जाए, वेरी गुड। आपको लाइक होती, इसे मैं रीसेट कर देता हूँ। यस यस, देखिए फरमाएं क्या स्कोर आता है। 19 डेट है आज, तीसरा महीना है मार्च और इतवार का दिन है। ओह, दोबारा से। यस वेरी गुड। शाबाश बेटा, वेरी गुड वेरी गुड। 46 स्कोर है, रीजनेबल स्कोर है। 41 ही मिस्टेक्स हो गई हैं आपकी। 1 मिनट 26 सेकंड के अंदर आपने बोर्ड कंप्लीट किया है, सारी मिस्टेक्स ठीक की है। और 87.7 आपकी एक्यूरेसी। शाबाश बेटा, ये अच्छा स्कोर है, आप इम्प्रूव कर गई हैं क्योंकि पिछली दफ़ा भी आपका 20 ही स्कोर आया था, स्पीड उससे ज़्यादा। थैंक यू थैंक यू।